नमस्कार दोस्तों। आज हम बात करेंगे कान से संबंधित सभी प्रकार के जो भी रोग होते हैं। कान में घंटी बजना, कान में दर्द होना, आवाज़ आना और मुवासी पड़ना जो काफ़ी लंबे समय तक बनी रहती है। तो ये सब जो कान से संबंधित प्रॉब्लम खड़ी होती है, इसका मूल जो कारण है, आज हम उसके बारे में बात करेंगे। और साथ के साथ हम एक समस्त रोगों, कान से समस्त रोगों के लिए हम एक उपचार बताएंगे आपके लिए। कुछ एक्यूप्रेशर फिजियोथेरेपी में पॉइंट होते हैं कान की प्रॉब्लम के लिए, वो भी हम आपके लिए बताएंगे। और साथ ही साथ हम आपके लिए आकाश तत्व को बैलेंस करने के लिए आकाश मुद्रा बताएंगे, जिसका आप अभ्यास करेंगे तो आपको अद्भुत लाभ होंगे। कान से संबंधित सारे रोगों से आपको निजात मिलेगी। तो वीडियो को कृपया ध्यान से देखें और ध्यानपूर्वक सुनें। तो करना क्या है, देखिए, हमें कारण ढूंढना है कान में प्रॉब्लम क्यों खड़ी होती है। कि नहीं, किसी कारण से हमारे कान में अगर कोई मैल जमा रह जाता है, फिर पानी चला जाता है तो वो फिर सड़ने लगता है, तो कान में मवाद बनी रहती है। कान में घंटी की सी आवाज़ आने लगती है, या कान में दर्द हो जाता है। कभी अचानक से रात में दर्द हो जाता है, दिन में दर्द हो जाता है। कई प्रकार के इशू सामने आते हैं। डॉक्टर को हम दिखा लेते हैं, कान का कहते हैं पर्दा ठीक है, फिर भी कान में मवाद बह रही है, दर्द कम सुनाई देने लगता है। ये सारी प्रॉब्लम हमको भ्रांति में डाल देती है कि कान का पता नहीं क्या हो गया। लेकिन इन सब का मूल कारण मैं आपको बता देता हूँ। जब हमारे आकाश तत्व अनबैलेंस होता है तो उसमें अनेक प्रकार के रोग कान से संबंधित होने लगते हैं। ये मुख्य बात है। इसलिए आपको कान में किसी प्रकार की प्रॉब्लम है तो मैं आपके लिए तीनों, अगर कान में दर्द हो रहा है बहुत भयानक, तो आपको मैं बहुत ही अर्जेंट पॉइंट बता रहा हूँ। जैसे कान में दर्द हो तो पीछे से आप ऐसे मुंह खोलना और उंगली को लेना, ऐसे कर देना, तो आपको देखेंगे तुरंत दर्द, कान का दर्द गायब हो जाएगा। दूसरा पॉइंट, ये जो पॉइंट है अपना, इसके सीध में पॉइंट है ये, इसको दबाएंगे तो ऐसे 30 सेकंड होल्ड करके रखेंगे तो आपके कान में जो दर्द हो रहा था अचानक दूर हो जाएगा। ठीक, दोनों साइड में लेना है और कानों को 3 तरफ खींचना, नीचे 30 सेकंड तक, बीच में 30 सेकंड तक, ऊपर 30 सेकंड तक। इसके बाद में आपको ये जो मैं आपको बता रहा हूँ, अपने राइट हैंड में और लेफ्ट हैंड में, ये जो कनिष्का और अनामिका उंगली के बीच का जो ये पॉइंट है, ये हमारे कान के दर्द का संबंध। अगर यहाँ पर आपको दवा से दर्द हो रहा है तो समझ लीजिए आपके कान में प्रॉब्लम है। आप इसको नित्य सुबह शाम दिन में 3-4 बार, 30 बार दबाएं, 30 बार दबाइए, तो आपको देखेंगे कान से संबंधित रोगों में आपको बहुत अद्भुत लाभ होने लगा। अब मैं आपके लिए आकाश मुद्रा बता रहा हूँ। जैसे आपका आकाश तत्व अनबैलेंस होता है तो आपके कान से संबंधित रोग खड़े हो जाते हैं। तो आकाश तत्व को बैलेंस करने के लिए हमारी जो उंगली है ये आकाश तत्व, बीच की उंगली आकाश तत्व है, इसको बैलेंस करने के लिए आकाश मुद्रा ऐसे अंगूठे से बीच की उंगली को लगा दें और घुटने पर रख लें, कमर सीधी करें। इसका अभ्यास हम 5 मिनट से शुरू करके 10 मिनट 15 मिनट तक 2 बार करें, सुबह शाम। लेकिन याद रहे आपको बैठ के ही करनी है। कोई भी सुखासन, वज्रासन, जो आपको उचित लगे उस आसन में आप बैठ जाइए और इसका अभ्यास करिए कमर सीधी करके। तो आकाश तत्व आपका बैलेंस होगा, आपको उसमें आध्यात्मिक चेतना भी जागृत होने लगेगी। कान से संबंधित सारे प्रॉब्लम आपको दूर होने लगेंगे। तो आकाश मुद्रा का आप सहारा लें, कान से संबंधित फिजियोथेरेपी का सहारा लें और आपके जीवन में अद्भुत लाभ होने लगेंगे। आपका जो हृदय चेतना है वो जागृत होने लगेगी, आपका आध्यात्मिक ज्ञान की ओर तरक्की दिखेगी। तो आकाश मुद्रा का आप अद्भुत लाभ उठाएं, कान से संबंधित सारे रोगों का अंत करें। वीडियो को आपको 2-3 बार देख लेना है ताकि एक्यूप्रेशर पॉइंट समझ में आ जाए। जो पॉइंट मैंने बताए हैं ऐसे दबाने के, वो समझ में आ जाए। आकाश मुद्रा का अभ्यास आपको समझ में आ जाए। करिए आप और लाभ उठाइए। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।